विमल, पोलो, जोबा केसरी, हर पल मनाओ केसरी त्योहार। पांचवें टी20 मुकाबले में क्या बारिश होगी, कैसा होगा पिच का मिजाज और क्या संजू सैमसन को फ्लॉप होने के बावजूद भी प्लेइंग 11 में मौका मिलेगा या फिर नहीं। दरअसल 5 मैच की टी20 सीरीज का ये आखिरी मुकाबला है और कह सकते हैं कि वर्ल्ड कप से पहले टीम इंडिया के लिए सारी चीजें चेक करने के लिए ये आखिरी मौका है, क्योंकि इसके बाद टी20 वर्ल्ड कप है, वार्म अप मुकाबले होंगे। लेकिन यहां पर टीम इंडिया इस मुकाबले से अपनी तैयारियों को और ज़्यादा पुख्ता कर सकती है और अपनी प्लेइंग 11 सेट कर सकती है। लेकिन क्या इस मैच में बारिश के कारण ओवर कट जाएंगे, क्या बारिश इस पूरे मैच का रोमांच बिगाड़ देगी? नहीं, वो मैं आपको बताता हूं। दरअसल 5वां टी20 मुकाबला जो है इस सीरीज का वो तिरुवनंतपुरम में होने वाला है। यहाँ के ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम में मुकाबला होगा। अब तक यहाँ पे 4 टी20 मुकाबले खेले गए और आखिरी 2 मुकाबले टीम इंडिया ने जीते भी हैं। इस ग्राउंड पर गेंदबाजों का पलड़ा जो है वो भारी रहता है। जी हाँ, तेज गेंदबाजों को पिच से हल्की मदद मिल सकती है और बाद में पिच जो है वो काफ़ी स्लो हो जाती है। ऐसे में टॉस काफ़ी अहम होने वाला है, क्योंकि जो भी टॉस जीतेगा वो पहले गेंदबाजी करना पसंद करेगा, क्योंकि बाद में आ जाती है यहाँ पे ड्यू और फिर ओस के कारण बल्लेबाजी करना बहुत आसान हो जाता है, गेंदबाजी करना उतना ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। अब अगर बात की जाए टीम की, तो यहाँ पर टीम में कुछ बदलाव हो सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये टीम पूरी वैसी रहेगी जैसे पिछले मैच में थी। यहाँ पर श्रेयस अय्यर आपको एक बार फिर से बाहर जो है बैठे हुए नजर आ सकते हैं, क्योंकि वर्ल्ड कप से पहले ये आखिरी इंटरनेशनल मैच है। तो यहाँ पे गौतम गंभीर और सूर्य कुमार यादव यही चाहेंगे कि वो अपनी फुल स्ट्रेंथ खिलाएं जो वर्ल्ड कप में खेलने वाली है। उसी प्लेइंग 11 के साथ आज टीम इंडिया उतर सकती है, जैसे कि अभिषेक शर्मा आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा संजू सैमसन, ईशान किशन, सूर्य कुमार यादव, हार्दिक पांड्या, शिवम दुबे, अक्षर पटेल की यहाँ वापसी होगी, हर्षित राणा, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और वरुण चक्रवर्ती। तो पहले ही कह चुके हैं साफ कप्तान साहब और कोच की जो वर्ल्ड कप टीम का हिस्सा है वही यहाँ पे खेलेंगे, तभी श्रेयस अय्यर बाहर है। और ऐसे में आज की प्लेइंग 11 में भी आपको श्रेयस अय्यर बाहर बैठे हुए नजर आ सकते हैं। आपको क्या लगता है कि इस मुकाबले में कितने रन बनेंगे, कितना टोटल बन सकता है, कौन सबसे ज़्यादा रन बना सकता है? कमेंट करके ज़रूर बताएं। लेकिन आपको बता दें मौसम साफ है और यहाँ पर बारिश बिल्कुल नहीं होने वाली है, तो मुकाबला जो है वो 20-20 ओवर का होगा। लेकिन आप प्रेडिक्शन करना ना भूलें। अब YouTube और Facebook के अलावा खेल की खबरों के लिए विजिट करें www.news24sports.in पर। खेल की दुनिया से रहें हर वक्त अपडेट। क्रिकेट, ओलंपिक स्पोर्ट्स और हां WWE समेत यहां मिलेगी हर छोटी बड़ी खबर, एक्सक्लूसिव इंटरव्यूज से लेकर बारीक एनालिसिस तक, क्योंकि आप तो जानते हैं खेल की खबर यानी न्यूज़ 24 स्पोर्ट्स।